ये देखो बच्चों, काऊ काऊ को हिंदी में गाय कहते हैं। गाय एक डोमेस्टिक एनिमल है। ये हमें मिल्क देती है। इसका स्वभाव शांत और सरल होता है। ये देखो बच्चों, गोट गोट को हिंदी में बकरी कहते हैं। बकरी एक यूजफुल डोमेस्टिक एनिमल है। बकरी बहुत फुर्तीली होती है। ये पत्तियां और घास खाती है। ये देखो बच्चों, हॉर्स हॉर्स को हिंदी में घोड़ा कहते हैं। घोड़ा बहुत ताकतवर होता है। इसका उपयोग सवारी और दौड़ में होता है। ये देखो बच्चों, डंकी डंकी को हिंदी में गधा कहते हैं। गधा एक वर्किंग एनिमल है। ये भारी सामान ढोता है। ये घास और चारा खाता है। ये देखो बच्चों, कैमल कैमल को हिंदी में ऊंट कहते हैं। ऊंट रेगिस्तान में भी आसानी से चलता है। ऊंट कई दिनों तक बिना पानी के रह सकता है। यह कांटेदार पौधे भी खा लेता है। ये देखो बच्चों, म्यूल म्यूल को हिंदी में खच्चर कहते हैं। खच्चर भारी सामान ढो सकता है। इसका उपयोग पहाड़ी क्षेत्रों में होता है। यह बहुत सहनशील होता है। ये देखो बच्चों, लामा लामा को हिंदी में लामा कहते हैं। इसे साउथ अफ्रीका में पाला जाता है। इसका उपयोग सामान ढोने के लिए किया जाता है। यह शांत और मेहनती जानवर होता है। ये देखो बच्चों, अल्पाका अल्पाका को हिंदी में अल्पाका कहते हैं। इसे इसकी मुलायम ऊन के लिए पाला जाता है। ये साउथ अमेरिका में अधिक पाया जाता है। इसका स्वभाव शांत और मिलनसार होता है। ये देखो बच्चों, बुल बुल को हिंदी में सांड कहते हैं। सांड एक शक्तिशाली एनिमल है। इसके बड़े और मजबूत सींग होते हैं। ये घास, चारा और अनाज खाता है। ये देखो बच्चों, ऑक्स ऑक्स को हिंदी में बैल कहते हैं। बैल बहुत शक्तिशाली होता है। इसका उपयोग हल चलाने में होता है। गांवों में इसका विशेष महत्व है। ये देखो बच्चों, बफेलो बफेलो को हिंदी में भैंस कहते हैं। भैंस एक फार्म एनिमल है। यह गाढ़ा और पौष्टिक दूध देती है। किसान इसे दूध के लिए पालते हैं। ये देखो बच्चों, हैन को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। मुर्गी एक डोमेस्टिक बर्ड है। यह हमें अंडे देती है। इसके अंडे पौष्टिक होते हैं। ये देखो बच्चों, डॉग को हिंदी में कुत्ता कहते हैं। कुत्ता एक वफादार एनिमल है। यह घर की सुरक्षा करता है। इसके सूंघने की शक्ति बहुत तेज होती है। ये देखो बच्चों, कैट को हिंदी में बिल्ली कहते हैं। बिल्ली चूहे पकड़ने में माहिर होती है। यह रात में भी अच्छी तरह देख सकती है। बिल्ली दूध पीना पसंद करती है। ये देखो बच्चों, डक को हिंदी में बतख कहते हैं। बतख एक वाटर बर्ड है। यह तालाब और झील में तैरती है। बतख अंडे देती है। ये देखो बच्चों, पिजियन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। कबूतर एक शांत बर्ड है। यह ऊंची उड़ान भर सकता है। यह अपने घर का रास्ता पहचान लेता है। ये देखो बच्चों, सिप को हिंदी में भेड़ कहते हैं। भेड़ से हमें ऊन मिलती है। इसकी ऊन से गर्म कपड़े बनते हैं। यह झुंड में रहना पसंद करती है। ये देखो बच्चों, पिग को हिंदी में सुअर कहते हैं। सुअर एक तेजी से बढ़ने वाला जानवर है। यह बहुत बुद्धिमान होता है। इसका पालन कई देशों में किया जाता है। ये देखो बच्चों, टर्टल को हिंदी में कछुआ कहते हैं। कछुआ एक वाटर रेप्टाइल है। यह अपना अधिक समय पानी में बिताता है। यह कई वर्षों तक जीवित रह सकता है। ये देखो बच्चों, गिनी पिग को हिंदी में गिनी पिग कहते हैं। गिनी पिग बहुत शांत स्वभाव का होता है। ये इंसानों के साथ जल्दी घुल मिल जाता है। कई लोग इसे घर में पालते हैं।
ये देखो बच्चों, टर्की। टर्की को हिंदी में टर्की कहते हैं। टर्की एक बड़ा फार्म बर्ड है। इसका पालन कई देशों में किया जाता है। इसके पंख सुंदर होते हैं। यह तेज दौड़ सकता है। ये देखो बच्चों, डव। डव को हिंदी में भागता कहते हैं। डव एक शांत बर्ड है। इसे शांति का सिंबल माना जाता है। ये पेड़ों और इमारतों पर घोंसला बनाती है। ये देखो बच्चों, क्रॉ। क्रॉ को हिंदी में कौवा कहते हैं। क्रॉ एक बुद्धिमान बर्ड है। इसका रंग काला होता है। ये अपनी तेज आवाज के लिए जाना जाता है। ये देखो बच्चों, स्वान। स्वान को हिंदी में राजहंस कहते हैं। राजहंस एक सुंदर वाटर बर्ड है। इसके लंबे गले और सफेद पंख होते हैं। यह झील और तालाब में तैरता है। ये देखो बच्चों, पप्पी। पप्पी को हिंदी में पिल्ला कहते हैं। पप्पी कुत्ते का बेबी होता है। ये बहुत चंचल और प्यारा होता है। इसे खेलना और दौड़ना बहुत पसंद होता है। ये देखो बच्चों, किटन। किटन को हिंदी में बिल्ली का बच्चा कहते हैं। किटन बिल्ली का बेबी होता है। ये बहुत छोटा, प्यारा और मुलायम होता है। ये देखो बच्चों, बजरीगर। बजरीगर को हिंदी में बजरीगर कहते हैं। बजरीगर एक रंग बिरंगा और छोटा बर्ड है। ये कुछ वर्ड्स की नकल भी सीख सकता है। ये देखो बच्चों, रूस्टर। रूस्टर को हिंदी में मुर्गा कहते हैं। मुर्गा के सिर पर लाल कोम्ब होता है। यह सुबह जोर से बांग देता है। ये देखो बच्चों, पर्शियन कैट। पर्शियन कैट को हिंदी में पर्शियन बिल्ली कहते हैं। पर्शियन कैट एक बहुत सुंदर पेट कैट है। इसके लंबे, मुलायम और घने फर होते हैं। इसे कैट फूड, मछली और चिकन खाना पसंद होता है। ये देखो बच्चों, लेब्राडोर डॉग। लेब्राडोर डॉग को हिंदी में लेब्राडोर कुत्ता कहते हैं। ये दुनिया की सबसे लोकप्रिय डॉग में से एक है। इसे स्वस्थ रहने के लिए रोज एक्सरसाइज और खेलना जरूरी होता है। ये देखो बच्चों, पोमेरेनियन डॉग। पोमेरेनियन डॉग को हिंदी में पोमेरेनियन कुत्ता कहते हैं। इसके घने और मुलायम फर होते हैं। ये बहुत समझदार, चंचल और अपने मालिक के प्रति वफादार होता है। ये देखो बच्चों, पीकॉक। पीकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। मोर भारत का नेशनल बर्ड है। इसके पंख बहुत सुंदर और रंगीन होते हैं। ये देखो बच्चों, रैबिट। रैबिट को हिंदी में खरगोश कहते हैं। खरगोश बहुत तेज दौड़ सकता है। यह शांत और शर्मीला स्वभाव का होता है। यह गाजर, घास और हरी सब्जियां खाता है। ये देखो बच्चों, पैरोट। पैरोट को हिंदी में तोता कहते हैं। तोता एक रंग बिरंगा पेट बर्ड है। इसकी चोंच मजबूत और मुड़ी हुई होती है। यह इंसानों के आवाज की नकल कर सकता है। ये देखो बच्चों, साइमीज कैट। साइमीज कैट को हिंदी में सियामी बिल्ली कहते हैं। साइमीज कैट एक सुंदर और बुद्धिमान कैट है। इसकी नीली आंखें और हल्के रंग का शरीर इसे खास बनाता है। ये देखो बच्चों, मकाओ। मकाओ को हिंदी में मकाओ तोता कहते हैं। मकाओ एक बड़ा और रंग बिरंगा पैरोट है। इसकी चोंच बहुत मजबूत होती है। यह फल, मेवे और बीज खाता है। ये देखो बच्चों, अफ्रीकन ग्रे पैरोट। हिंदी में इसे अफ्रीकन ग्रे तोता कहते हैं। इसका शरीर ग्रे रंग का होता है और इसकी पूंछ लाल होती है। ये देखो बच्चों, टोर्टोइस। टोर्टोइस को हिंदी में स्थलीय कछुआ कहते हैं। इसके शरीर पर मजबूत सेल होता है। ये घास, फल और पत्तियां खाता है। ये ज्यादातर जमीन पर रहता है। ये देखो बच्चों, हैमस्टर। हैमस्टर को हिंदी में हैमस्टर कहते हैं। ये अपने गालों पे फूड जमा करता है। ये बीज, फल और सब्जियां खाता है।
ये देखो बच्चों, गोल्ड फिश को हिंदी में सुनहरी मछली कहते हैं। इसका रंग सुनहरा या नारंगी होता है। इसकी सुंदरता लोगों को आकर्षित करती है।